अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। मैं मोहम्मद शाहद, उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे और आसानियाँ पैदा फरमाए। डेट है आज 21 जून की और वक्कार भाई का डेरा है वट्टू डेयरी फार्म चोलिस्तान से। चोलिस्तानी गायें आपके लिए लेके आते हैं, बड़ी बड़ी गायें, नस्ली गायें। बंदा भी टॉप का, माल भी टॉप का होता है। मेरा ख्याल है कि गाय के वज़न में कोई कमी नहीं है और गाय के नस्ल की उन्होंने खुद गारंटी दी है कि नस्ल की किंग है गाय, चोलिस्तान की किंग गिनी जाती है। तैयार है माशाल्लाह, सफ़र ना करवाएं इस हालत में इसको। आपके सामने ही है गाय का हवाना, माशाल्लाह मेले लगे हुए। इस तरह के चड्डे फ्रीजन गायें भी नहीं निकालती, कोई कोई फ्रीजन होती है जो इस तरह इस लेवल पे जाती है। वज़न भी क्वालिटी वाला, वज़न भी गाय का पूरा, नस्ल भी पूरी। वीडियो कॉल पे चेक करें, कोशिश करें कि आप हरुणाबाद में वकार भाई के डेरे पे जाएं। चोलिस्तान के अंदर भी इनका डेरा है, हरुणाबाद सिटी में भी इनका डेरा है। आपको चोलिस्तान घुमाएंगे भी और आपको ये गायों की डिटेल भी देंगे। मज़ीद भी होते हैं जानवर, इनके पास 8-8, 10-10 गाय होती हैं। खूब बेहतरीन तरीका यही है कि आप उनके डेरे पे जाएं। बाकी ऑनलाइन भी माल लेना चाहेंगे तो बंदे की तसल्ली है, गारंटी मिलेगी आपको। नुक्स ऐप की, नुक्स ऐप कोई नहीं होगा। बाकी फ़िलहाल ये तैयार है सोने के लिए। आप इसका बेहतर है कि आप इसकी चुवाइयाँ करें, बुक करवा लें और जब ये डिलीवर करेगी फिर आप इसकी चुवाइयाँ कर लें। 5,80,000 रुपया इसकी डिमांड की है वकार भाई ने। 5,80,000 रुपया डिमांड है, बाकी कंसेशन हो जाएगी, बटा रेट नहीं है। मज़ीद डिटेल के लिए वकार भाई का वट्टू डेयरी फार्म का नंबर स्क्रीन पे है, आप इनसे डिटेल ले लें कि कहाँ तक तोड़ते हैं। कार को मिलेगी।